हेलो अस्सलामु अलैकुम सबको और थैंक्स मेरे व्यूअर्स को। आज हम पिछले वीडियो में इंट्रोडक्टरी वीडियो में हमने अपना थोड़ा बहुत डिस्कशन किया था न्यू बॉर्न बेबीज़ का, न्यू बनी मॉम्स का। आज हम इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल न्यू मॉम्स फॉर हैविंग द जेन जेड 2025 की चिल्ड्रन को बर्थ देने के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन। अभी विंटर का सीजन चल रहा है सब। अब तो हम सबसे पहले फीडिंग की बात करेंगे कि दूध कब पिलाना है। दूध पर हर दो घंटे में पिलाना। अगर बच्चा सोया हुआ है, बहुत टाइम से सोया हुआ है, क्योंकि न्यू बॉर्न्स बेबी जो है वो बहुत ज़्यादा, उनको 16 to 18 आवर्स सोते हैं, तो उसमें अपन को कुछ टेंशन लेने वाली बात नहीं है, वो उतना स्लीप लेते हैं। लेकिन कई बार शुगर लेवल डाउन होने की वजह से बहुत टाइम से ज़्यादा ही स्लीप ले रहे हैं और उठाने में भी उठ नहीं रहे, तो थोड़ा सा रिस्क की तरफ ये चीज़ जाती है। और दूसरा ये है कि हर दो घंटे में उनको फीड कराना एज पर डिमांड के हिसाब से। जब उनको भूख लगती है वो रोते हैं, दूध पिला दीजिए। और नींद में है तो ज़रूरी नहीं है कि उठा के ही पिलाना है दूध। अगर नींद में है तो सोने दीजिए। दूसरा ये है कि न्यूबॉर्न बेबी का दूध पिलाने के बाद उनको डकार दिलाना, बर्पिंग करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बर्पिंग करने से टेंशन, तो इस चीज़ से अपन क्लियरेंस हो जाता है कि खाना, जो उनका खाना क्या है, दूध है, वो उनके पेट में चले गया है, तो उससे डकार आने से ये एश्योरेंस हो जाता है। बर्पिंग एक इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है आफ्टर फीडिंग का, क्योंकि न्यूबॉर्न्स बेबी में सारे ऑर्गन्स अभी सेंसिटिव है, इनमें थोड़े स्मॉल हैं, सेंसिटिव है और छोटे हैं, तो बहुत रिस्क रहता है कि वो मिल्क उनकी खाने वाली नली की जगह सांस लेने वाली नली में मत चले जाए, तो उससे एस्पायरेट करने का खतरा रहता है और बहुत रिस्क की तरफ चले जाता है। बर्पिंग कराने की तीन तरीके से अपन बर्पिंग कर सकते हैं। अपन शोल्डर में ले लिए उनके बेबी को होल्ड करने के लिए, एक हाथ उनके हेड को और दूसरे ऐसे सपोर्ट के लिए अपन को यहाँ पे उनका स्टमक आना चाहिए और अपन को हल्का हल्का टैप करना है, तो उससे वो बर्पिंग डकार ले लेते हैं। या फिर अपने थाई में रख लो, थाई में रख के उल्टी पोजीशन में हेड रखो और एक हाथ में हेड और एक हाथ में बॉडी रख के थोड़ा अपनी जो थाई है उसमें उनकी पेट जब टच होता है, थोड़ा प्रेशर पड़ने से डकार आसानी से ले लेते हैं। या फिर सिटिंग, थोड़ा उनको हेड ऐसे रख लो, बॉडी ऐसे रख के ऐसे पोजीशन में रखो जैसे बैठते हैं उस टाइप का, ऐसे रख के उससे भी डकार ले लेता है बच्चा। बहुत इम्पोर्टेंट है ये तीनों। साथ ही साथ अपन ये हो गया, उसके बाद अपन को ये देखना है बेबी का मूवमेंट हो रहा है कि नहीं, सेंसेशन उनमें मोरोज रिफ्लेक्स बोलते हैं कि अचानक जैसे अपन ऐसे उनको ऊपर से नीचे करके देखें तो दोनों हाथ ऐसे ऊपर कर लेते हैं, वो मोरोज रिफ्लेक्स बोलते हैं वो। और साथ ही साथ उनका ब्रेन डेवलपमेंट होता है, तो आईज का मूवमेंट रहेगा, कुछ फेशियल एक्सप्रेशन, इमोशंस है, वो अपनी मदर को रिकॉग्नाइज करते हैं स्मेल से, वॉइस से। अलग अलग माइलस्टोन रहते हैं। 2 महीने के बच्चे में स्माइल आती है, 3 महीने का बच्चा क्या करता है, 4थे महीने में 3रे महीने का बच्चा नेक होल्डिंग करता है, 4-5वें महीने का बच्चा सपोर्ट से बैठना सीखता है, 6वें महीने में वो बिना सपोर्ट के बैठता है, फिर धीरे धीरे फिर वो क्रॉल करता है, क्रॉल करके चलता है, फिर 8वें-9वें महीने में वो सपोर्ट से खड़ा होने लगता है, फिर 11वें-12वें महीने में वो बिना सपोर्ट के खड़ा होता है, उसके बाद फिर चलने लगता है। ये सब चीज़ें बेबी का मंथ वाइज ग्रोथ होना बहुत ज़रूरी है। और कई बार रहता है कि प्रेगनेंसी के बाद एकदम से मिल्क नहीं आ पाता, तो स्ट्रेस नहीं लेना है, खान पान अपना अच्छा रखना है, कंप्लीट नींद देना है ताकि बेबी को फीड आए।
क्योंकि मदर ब्रेस्ट फीडिंग ही बेस्ट है। 6 मंथ्स तो बहुत ज़रूरी है। बाद के वाले क्या है कि साथ में 6 मंथ के बाद आप उसमें ऐड ऑन कर सकते हैं कोई भी एक चीज़। जैसे आपने दाल का प्यूरी या फ्रूट्स या कोई भी एक टेस्ट दे रहे हैं तो 1 वीक तक 3 to 4 डेज वही दीजिएगा। अलग अलग बना के अलग अलग टेस्ट करेंगे तो कंफ्यूज हो जाता है बच्चा। 6 महीने तो कंपलसरी है आपको ब्रेस्ट फीडिंग ही देना है। बाकी अब ऐसी सिचुएशन है कि ब्रेस्ट मिल्क नहीं आ ही पा रहा है तो फिर फॉर्मूला में जाना है, क्योंकि ये सब चीज़ों से ब्रेस्ट मिल्क से एंटीबॉडीज है, प्रोटेक्शन है, बेबी का इम्यूनिटी है, ओवरऑल जो बेबी की ग्रोथ है, डेवलपमेंट है, मतलब एक वरदान होता है वो चीज़ है ब्रेस्ट मिल्क। ये सब साथ साथ मॉम को चाहिए कार्बोहाइड्रेट ले, प्रोटीन ले, डाइट में अपना ख्याल रखे ताकि बेबी को अच्छे से संभाल